हाय गाइस, मैं हूं आपका शुभम। आज हम खेलने वाले हैं एक्सट्रीम कार ड्राइविंग। ये मेरा मैंने अभी मैंने ना मेरा अपडेट गेम का अपडेटिंग हो गया और मैंने ना इसलिए मुझे पता चला ये सब मुझे एक मैसेज से कि क्या क्या मैसेज है। मैंने ना ये नवीन अपडेट था, मैंने उसमें लिखा था ये जब तुम अपडेट किया तो तुम्हारा गेम खराब हो जाएगा। तो मैंने कहा मैंने भी मेरे गेम का डेटा एक जगह सारा ख़त्म करके रख दिया था, इसलिए यार फालतू मेरे सारे के सारे ख़त्म कर दिया भाई। इतना गुस्सा आ रहा है। अब देखो इसको ना तो पानी छका के देखो। चलो दोस्तों, वो गुस्सा फेंक देते हैं साइड में। चलो हम लोग जाते हैं खेलने को। चलो हम लोग जाने वाले हैं। आप मुझे कमेंट में बताइए कि मुझे इस गाड़ी को कौन सा रंग है। यहाँ पे स्किन ये देखो, ये एक स्किन को ऐसे दिखा रहा हूँ, ये मेरी कॉर्वेट न्यू कॉर्वेट है। और ये देखो, ये उस पर स्किन अच्छी लग रही है। बताइए कौन सी वाली आपको अच्छी लगी, वो मुझे कमेंट में करके कमेंट सेक्शन में बताइए। देखिए ये ग्रे कलर है, ये मेगा स्किन है, ये दूसरी मेगा स्किन। ये बात मुझे पसंद नहीं आई ज़्यादा। ये बहुत तगड़ी लगी, तो मुझे ये बहुत पसंद है ना। कलर ऑफ साइड बहुत अलग है। ये देखो तो यहाँ से रेड और ब्लैक, और यहाँ से देखो वाइट ब्लैक रेड और ब्लू। बहुत अच्छा दुकान है, यहाँ पे बहुत सारे कलर हैं। मुझे ना इसका कलर कौन सा पसंद आया था भाई पता है? तो मुझे ना इसका सबसे ज़्यादा पसंदीदा कलर ना ये ब्लैक आ रहा है। देखो कितना तगड़ा लग रहा है इस पर। मैं इस पर व्हील्स ना ये फालतू के लगा हुए हैं। ऐसे नहीं चाहिए, ऐसे नहीं चाहिए गाड़ी को ना मेरे कौन से ऐसे। और कलर कैसे जाना चाहिए पता है? तो मैं सब गोल्डन रंग का। ये गाड़ी पे और कुछ कलर ही नहीं दिखा नहीं मैंने बहुत सारे पावरफुल कलर्स पे। ये मेरी दूसरी वाली, इसको भी स्किन से है। मुझे बताइए ये वाली मेरी स्किन कैसी लग रही है कमेंट सेक्शन में। मैं आपको जो भी स्किन दिखाऊंगा वो मुझे कमेंट सेक्शन में मैसेज करके बता देना। ये ज़रा एकदम रेसिंग टाइप की हो गई। ये ज़रा रेसिंग मतलब KTM की कंपनी से भेजी हुई लगी। ये वाली मैंने ना पिछली बार मैंने एक्सट्रीम ड्राइविंग का ना, जब मैं बचपन में गेम खेलता था ना, तब मैंने इसकी खरीदी थी। तो उसकी प्राइस कितनी थी पता है आपको? तो महंगी प्राइस थी। ये मेरी दूसरी थी। इसकी स्किन्स देखो, मुझे ये पसंद आई थी, मैंने ये डाली थी इसको। बहुत एकदम तगड़ी वाली लग रही थी ना सारे बात में। तभी ना उस टाइम पे मेरे पास ओल्डेस्ट एक्सट्रीम कार ड्राइविंग का था ना, तो उसमें ना बहुत सारे लोगों, ये देखो ये और ये वाली थी मेरे पास कि मैं कभी भी डाल देता। और मेरा ना फेवरेट इसमें क्या था ना, ये रंग मैं उस पर डालता था। टायर्स कौन से होते हैं ना, अरे ये नहीं, हाँ ये थे। और मैंने ना ऐसा गोल्डन ऐसा नहीं, हाँ ये रंग मारा था ऐसा, तो बड़ी लग रही थी। पर ये हाल ही में नहीं आई थी, पिछली बारी नहीं आई है। ये मुझे अनलॉक करना बहुत पसंद है। मैंने इसके सारे के सारे मेरी कौन सी वाली ये वाली गाड़ी है ना, उससे ना पूरे के पूरे इसके सारे के सारे ब्लू प्रिंट्स कलेक्ट कर लिए। और मेरी जो ये वाली मेरी जो है ना, उससे मैं इस पंगड़ी के पार्ट कलेक्ट और वो कौन सा कलर मारा था पता है? ये वाला कलर मारा था उसे। ये बहुत अच्छा दिखता है पता है? मुझे पानी लेने गाड़ी चला, मैं जाने वाला मेरी कॉर्नर लेकर ड्राइव।
जाएगा पूरा यहाँ पे अटक के जाएगी गाड़ी। चल उसको बैकअप लेना है का, तब तक तो मेरी गाड़ी बुढ़ी हो जाएगी। चलो आ जल्दी तू मरे नुसतं गेम खेळत बस.